गाइस आपकी स्कूटी एक्टिवा है, होंडा एक्टिवा न्यू मॉडल 3G 4G और 5G। तो अगर आपकी गाड़ी में बबलिंग आ रही है आगे से और साउंड आ रहा है आगे से, तो फिर सबसे पहले आपने व्हील बेयरिंग चेक करने हैं। व्हील बेयरिंग ठीक हो, उसके बाद आपने ये इधर देखो, ये जो है लिंक बूस्ट होते हैं इसमें, ये लिंक बूस्ट आपने चेक कराने हैं। ये इतनी प्ले है तो अपने ये बूस्ट चेक कराने पड़ेंगे। साथ में रहे, होंडा ने भी अच्छा काम कर दिया है। पहले इसके बूस्ट आते थे अलग अलग, लेकिन अब होंडा ने एक पूरी किट बना दी है। पूरी किट की जो MRP है वो है 278 रुपये। इसमें पूरी किट है, मतलब आप ये देखो। और गाइस ये इसी का ध्यान रहे, ये जो पार्ट है होंडा के जेनुइन डलवाना, लोकल डलवाना को फायदा नहीं है, चलते भी नहीं है। जेनुइन की क्वालिटी बेस्ट है, डलने के बाद कोई भी परेशानी नहीं आती। जो आपकी प्रॉब्लम है आवाज़ साउंड का और बबलिंग का, वो जड़ से खत्म हो जाएगा। इसका वीडियो में इतना है गाइस। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके बताना।